हमारी ये वेल्डिंग मशीन पूरी तरह रेडी हो गई है। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इसकी पूरी रिपेयरिंग के वीडियो डालूं तो मैं डाल दूंगा, बट मेरे इस वीडियो पे जब 1000 लाइक आएंगे मैं इसकी पूरी वीडियो डाल दूंगा। इसकी कंट्रोल कैसे रिपेयर करते हैं, इसकी मासपेट कैसे चेक करते हैं। कई भाई ये प्रॉब्लम होती है, मासपेट कैसे पूरी तरह चेक करें। मैं एक एक चीज बारीकी से बताऊंगा। इसकी ड्राइव रिपेयर करना